हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नई अपडेट जो कि आई है PEEEB की तरफ से। PEEEB ने गाइस पब्लिक नोटिस निकाला है, थर्ड लिस्ट निकाली है टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है, जो क्लर्क का एग्ज़ाम हुआ था, PEEEB क्लर्क का एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है, उसका रिज़ल्ट भी आ गया था और टाइपिंग के लिए क्या स्टूडेंट्स को बुलाया गया था। ठीक है, आज उसकी थर्ड लिस्ट जारी की है गाइस। ठीक है, जिसका टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, उन्होंने जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं इस लिस्ट में, ठीक है, जिनका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा 17 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर तक। ठीक है, उनके नाम क्या है, लिस्ट क्या है, जारी की है PEEEB ने। ये देखिए 17 दिसंबर से लेके 19 दिसंबर तक क्या है टाइपिंग टेस्ट होगा। ये थर्ड लिस्ट है गाइस। ठीक है, इससे पहले पहली और दूसरी लिस्ट भी आई थी कैंडिडेट्स की जिनका क्या टाइपिंग टेस्ट लिया गया था PEEEB की तरफ से। तो देख लेते हैं गाइस इसमें कौन कौन से स्टूडेंट्स के नाम हैं। ठीक है, जिनका क्या है टाइपिंग टेस्ट क्या है लिया जाएगा। देखिए आप ये वाले PEEEB की वेबसाइट पे जाओगे और ये वाला क्या है नोटिस पे क्लिक करोगे, पब्लिक नोटिस पे। ठीक है, तो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा आपका PDF सिलेक्टेड कैंडिडेट्स का। ठीक है, जिनको किया गया है क्लर्क की पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। ठीक है गाइस, तो हम ये क्या है खोल लेते हैं। आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो डाउनलोड होना क्या है शुरू हो जाएगा। ये देखिए ये डाउनलोड हो गया है। ठीक है, उन्होंने देखो पूरा प्रॉपर नोटिस निकाला है। 17 दिसंबर से 19 दिसंबर तक क्या है टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, क्लर्क के जो भी टेस्ट हुआ था उसका क्या है टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। कहाँ पे लिया जाएगा गाइस। ठीक है, उन्होंने वेन्यू पूरा मेंशन किया है, पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला में क्या है इन स्टूडेंट्स का क्या है लिया जाएगा टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, ये देखो प्रॉपर नीचे बताया है। ठीक है, कौन कौन से सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, पूरी लिस्ट है गाइस। ठीक है, देखो रोल नंबर वाइज लिस्ट है। ठीक है, ये देखो प्रॉपर कार्ड कैंडिडेट एप्लीकेशन नंबर। ठीक है, रोल नंबर, कैंडिडेट्स के नेम, फादर्स नेम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर। ठीक है, कैटेगरी जिस कैटेगरी में उन्होंने अप्लाई किया था और मार्क्स। ठीक है, रिटन एग्जाम में उनके जितने भी मार्क्स आए थे, ठीक है, उनके अकॉर्डिंग क्या है उनको बुलाया गया है। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट के लिए। ये देखो प्रॉपर पूरी लिस्ट है गाइस, 97 पेजेस का PDF है। ठीक है, आप देखोगे अपना रोल नंबर या फिर अपना एप्लीकेशन नंबर आप सर्च करके ढूंढ सकते हो कि आपका नाम इस लिस्ट में है कि नहीं है। ठीक है, अगर आपका रोल नंबर और नेम इस लिस्ट में है मतलब कि आपने PEEEB का जो टाइपिंग टेस्ट है वो 17 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर तक जो होना है उसके लिए क्या है आपने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, वेबसाइट पर आ चुके हैं डाउनलोड करना। ठीक है, और क्या है अपना टाइपिंग टेस्ट के लिए जाना टाइम से। अगर आपको मेरी अपडेट अच्छी लगे हो गाइस और अगर आपको ऐसी ही रिक्रूटमेंट अपडेट्स की जानकारी चाहिए तो जल्दी से नीचे सब्सक्राइब बटन है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा गाइस। जैसी ही ऐसी कोई नई अपडेट या नई जानकारी या नई रिक्रूटमेंट आएगी वैसे ही वो आप तक क्या है पहुँच जाएगी, उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचेगी। ठीक है गाइस, धन्यवाद।